Hello and welcome to EduRev. My name is Harshmeet Singh and I've been teaching Indian polity and history to civil services aspirants for more than 5 years now. In this video series, I'm discussing with you a summarized version of History Class 6 NCERT book. If you have seen the earlier three videos, you have seen how we have been discussing the important pointers from Class 6 NCERT that help you understand the concepts of history and how the historical interpretations have been made. कैसे हमारी हरप्पा वैली सिविलाइजेशन मिली हमें, कैसे आर्कियोलॉजिस्ट ने अलग अलग टाइप की चीजें वहां से इन्फर की, what were the books that were written, what were the different types of manuscripts, burials, etc. ये सब हम लोगों ने डिस्कस किया in the first three parts. This is the part 4 of the video series and here we will start with one of the most favorite topics of UPSC, that is Gautam Buddha. Now, if you see the previous year papers of UPSC, especially the prelims examination, very often you will find at least one question from Buddhism or Gautam Buddha. If you have to understand Buddhism or Gautam Buddha, Class 6 History NCERT is an excellent source because it starts from the very bottom and it gives you a basic understanding. Now, Gautam Buddha was born as Siddharth, also known as Gautam. He was the founder of Buddhism and was born about 2500 years ago. Now, there was a time that at that particular time, about 25 years ago, kafi kuch badal raha tha. A lot of new cities were developing, a lot of new villages were coming up, people were now having different forms of government. Alag alag type ki governments aa rahi thi, and Buddha was born at this time. He belonged to a small gan called the Sakya gan. And he was a Kshatriya by his caste. Now, he belonged to a very comfortable family. He was son of a ruler. Because of that, he had all the comforts in his life. His father also made sure that he has all the comforts. In fact, his father did not even allow him to leave home. Because his father thought if he leaves home, if he goes outside, he will get to know that the life also has a lot of struggles and not everyone is happy. So, सिद्धार्थ या गौतम को बचाए रखने के लिए टू नॉट शो हिम द रियलिटी ऑफ लाइफ उनके फादर उनको बाहर भी नहीं जाने देते थे. उनको बाहर जाते थे जब वो, तो उससे पहले ही सब जितने भी गरीब लोग थे या कोई अच्छा नहीं था या कोई बीमार था उन सबको हटा दिया जाता था सामने से. बट फाइनली ही डिसाइडेड टू लीव हिज हाउस, गो ऑन हिज ओन पाथ ऑफ रियलाइजेशन. उन्होंने मेडिटेशन किया फॉर मेनी डेज अंडर अ पीपल ट्री एट बोध गया इन बिहार और वहां पे उनको एनलाइटनमेंट मिला. आफ्टर हिज एनलाइटनमेंट ही वाज कॉल्ड एज द बुद्ध. बुद्ध मींस द वाइज वन. सो बुद्ध इज एक्चुअली अ नाउन व्हिच मींस अ वाइज वन. सो कोई भी अगर इफ समवन अटेन्स एनलाइटनमेंट, समवन अटेन्स अ रियल नॉलेज, उसको बुद्ध बोल सकते हो. आफ्टर हिज एनलाइटनमेंट वो सारनाथ गए. ही वेंट टू सारनाथ, वाराणसी के पास में जो की है, जहां पे फर्स्ट टाइम उन्होंने सर्मन दिया, उन्होंने लोगों को पढ़ाया. ही स्पेंड द रेस्ट ऑफ हिज लाइफ ट्रैवलिंग. बाकी लाइफ वो घूमते रहे और जगह से दूसरी जगह लोगों को पढ़ाते रहे, लोगों को समझाते रहे द बेसिक ट्रूथ ऑफ लाइफ, अंटिल ही पास्ड अवे एट अ प्लेस कॉल्ड कुशीनारा. कुशीनारा में उनकी डेथ होती है. नाउ व्हाट डिड बुद्धा टीच, और बुद्धा को क्या समझ आया फ्रॉम हिज एनलाइटनमेंट. द सिंगल बिगेस्ट ट्रूथ दैट बुद्ध प्रीच टू पीपल वॉज The life is full of suffering and unhappiness. आपका जो पूरा जीवन है वो suffering और unhappiness से भरा हुआ है. क्यों? Because these sufferings and unhappiness are because of your desires and cravings. मुझे ये भी चाहिए, मुझे ये भी चाहिए, मुझे ये भी चाहिए. All these cravings and desires are the root cause of your suffering. जो आपकी cravings हैं, desires हैं, that cannot be fulfilled. आपको अभी कोई चीज मिल जाएगी, फिर आपको कुछ और चाहिए होगा, कुछ और मिल जाएगा, फिर आपको कुछ तीसरा चाहिए होगा. इट इज एन अनएंडिंग क्वेस्ट फॉर हैविंग समथिंग एंड दैट मेक्स अ पर्सन अनहैप्पी, दैट मेक्स अ पर्सन सफर. बुद्ध ने डिस्क्राइब किया कि यही एक पूरा सच है. दिस इज, और इस सच को उन्होंने कहा कि ये जो हम लोग ढूंढते रहते हैं हर चीज को, दिस इज कॉल्ड आर थ्रस्ट और आर तन. तन और थ्रस्ट इज आर नेवर एंडिंग डिजायर टू अचीव समथिंग, a never ending desire to get something. ये लोगों से हमेशा बोलते थे बुद्ध कि आपको कोई भी चीज मॉडरेशन में रहनी चाहिए, ना ज्यादा खुश ना ज्यादा दुखी. हर आपका जो भी फीलिंग है या कोई भी आपके अंदर किसी भी तरीके का कोई इमोशन होता है, दैट शुड ऑलवेज बी इन मॉडरेशन.
और यही बुद्धिज्म की पहचान बन गया. बिकॉज बुद्धिज्म सेड एवरीथिंग शुड बी इन कंट्रोल इन द मिडल नॉट इन द एक्सट्रीम्स, पीपल फाउंड इट ईजी टू फॉलो. लोगों को लगा ये आसान रिलीजन है. बिकॉज हिंदुइज्म में बहुत सारे रिचुअल्स थे, लोगों को बहुत सारे रिचुअल्स फॉलो करने पड़ते थे. जैनिज्म ऑन द अदर हैंड वॉज वेरी एक्सट्रीम, कि बिल्कुल एक्सट्रीम नॉन वायलेंस पर जाना पड़ता था. बट बुद्धिज्म ऑन द अदर हैंड वॉज अ मीडिएट और मॉडरेट रिलीजन. उन्होंने सिखाया कि आपको काइंड रहना है, लोगों से अच्छे से बर्ताव करना है, यू हैव टू रिस्पेक्ट वन अनदर, यू हैव टू रिस्पेक्ट द एनिमल्स ऑल्सो, एंड द रिजल्ट ऑफ योर एक्शन, जो आपका कर्म होता है चाहे वो अच्छा हो चाहे बुरा हो, विल इफेक्ट यू इन दिस लाइफ एंड इन द नेक्स्ट लाइफ ऑल्सो. अगर आप अच्छा करते हो, इफ यू डू गुड डीड यू कैन एक्सपेक्ट गुड थिंग्स टू हैपन टू यू, इफ यू डू बैड थिंग्स यू कैन एक्सपेक्ट बैड थिंग्स टू हैपन टू यू इन दिस लाइफ एंड इन द नेक्स्ट लाइफ ऑल्सो. एक और जो चीज बहुत स्पेशल थी बुद्ध के बारे में वॉज दैट ही टॉट इन द लैंग्वेज ऑफ द कॉमन मैन. ऑर्डिनरी जो लोगों की लैंग्वेज थी प्राकृत, उसमें इन्होंने पढ़ाया. जो सरमन होते थे वो संस्कृत में नहीं होते थे, बिकॉज संस्कृत कुछ ही लोगों को आती थी, बिकॉज वेरी फ्यू पीपल वर अलाउड टू बी टॉट, स्टडीज करना अलाउड नहीं था. कॉमन जो लैंग्वेज थी लोगों की वो थी प्राकृत. एंड बिकॉज ही टॉट इन प्राकृत, लोगों को एंकरेज करते थे कि आप सोचिए अपने बारे में, और बहुत सिंपल भाषा में समझाते थे. पीपल वर अटैच्ड और अट्रैक्टेड टू द पर्सनैलिटी ऑफ बुद्ध. एट दैट टाइम अनदर काइंड ऑफ बुक स्टार्टेड टू इमर्ज, दीज वर कॉल्ड द उपनिषद्स. नाउ व्हाट वर उपनिषद्स? सी व्हेन बुद्ध वाज प्रीचिंग टू पीपल, और जो उनके आसपास के थिंकर्स थे, दे ऑल्सो स्टार्टेड आस्किंग मेनी डिफिकल्ट क्वेश्चन. हम पैदा क्यों हुए हैं, वॉट इज द पर्पज ऑफ आर लाइफ, वॉट हैपन्स आफ्टर डेथ, कैन डेथ बी अवॉइडेड, रीबर्थ होगा कि नहीं होगा. ये जो फिलोसॉफिकल क्वेश्चंस थे, दीज फिलोसॉफिकल क्वेश्चन एंड देयर आंसर्स, देयर डिस्कशंस, उन्हें रिकॉर्ड किया गया बुक्स में, विच आर कॉल्ड उपनिषद्स. सो उपनिषद्स आर बुक्स विच हैव फिलोसॉफिकल क्वेश्चन एंड आंसर्स, दे हैव फिलोसॉफिकल डिस्कशंस फॉर द पीपल टू अंडरस्टैंड लाइफ बेटर, to understand what happens after life and how the human soul changes from one birth to the other. They believed that ultimately both the Atman, that is the Atma, and the Brahmin were one. So according to Upanishad, jo philosophy thi, hamari jo likhi gayi thi, unke hisab se, once a man dies, marne ke baad bhi the body passes away, but the Atman, that is the soul, that goes on, takes the next birth. जो soul है इसी को Brahmin कहा जाता था. So Brahmin and Atman were one as per the Upanishads. They were part of the later Vedic text, जो वेद लिखे गए थे उनके बाद इन्हें लिखा गया था, इसे इनको later Vedic text भी कहा जाता है. Upanishads को अगर आप translate करोगे दूसरी language में, तो Upanishad का simple सा मतलब होता है to approach and sit near someone, कि आप पास आके बैठिए. तो basically it's about teachers and the students. होते हैं ना, जो टीचर्स होते हैं उनके पास आके स्टूडेंट्स बैठते हैं, एंड देन दे आर टॉट. सो उपनिषद का मतलब ये होता है कि फिलोसॉफिकल डिस्कशन के लिए टीचर्स एंड द स्टूडेंट्स विल कम टुगेदर. जो उपनिषद जिन लोगों ने लिखे थे, मोस्टली देवर मेन, स्पेशली ब्राह्मिन्स एंड द राजा. सो देवर द वन जिन्होंने उपनिषद और फिलोसॉफिकल डिस्कशन लिखे थे. नाउ गोइंग बैक टू बुद्धिज्म वंस अगेन, जैसा मैंने बताया, एज पर गौतम बुद्ध के हिसाब से लाइफ इज फुल ऑफ सफरिंग. क्यों? बिकॉज our cravings never end. हम मुझे ये भी चाहिए, मुझे ये भी चाहिए, desires never end. अगर desires को खत्म करना है, आपको eightfold path पे चलना पड़ेगा. There are eight principles you have to follow अगर आपको अपनी desires को खत्म करना है. ये वो eight principles है: right view, right intentions, speech, action, livelihood, effort, concentration and mindfulness. इसे अष्टांग पद भी कहा जाता है, मींस द एट फोल्ड पाथ. देन इसके अलावा कई बार उपनिषद्स में कुछ फीमेल थिंकर्स की भी बात है. एज आई सेड अर्लियर, जैसे ऋग्वेद में था, सारे मेल्स नहीं लिखा था, कुछ फीमेल सेजेस भी थे, ऐसे ही उपनिषद में भी देयर वाज सम फीमेल थिंकर्स, इनका नाम देखा जाता है, ऐसे कि गार्गी वॉज वेरी फेमस फॉर हर लर्निंग. उन्होंने कई सारे डिबेट्स में पार्टिसिपेट किया रॉयल कोर्ट में. इसके अलावा जो पुअर लोग होते हैं, जो गरीब होते थे, उनको यूजली इन फिलोसॉफिकल डिस्कशन में पार्ट नहीं लेने दिया जाता था. बट कुछ एक्सेप्शंस भी थे, कुछ एक्सेप्शन जैसे कि एक एक्सेप्शन थे सत्यकाम जबाला. कौन थे? ही बिलोंग और हिज मदर वॉज अ स्लेव, जिनका नाम था जबाली, वहां से इनका नाम आया.
ही हैड अ ग्रेट डिजायर, इनकी इच्छा थी कि मुझे पढ़ना है, मुझे फिलोसफिकल डिस्कशन में पार्ट लेना है, इसीलिए एक ब्राह्मण टीचर ने उनको श्रेय दी और एक ब्राह्मण टीचर गौतम के नाम से उन्होंने कहा कि आइए मैं आपको पढ़ाऊँ। सो उपनिषद ज्यादातर मेन इन्फ्लुएंशियल मैन वो लोग लिखते थे, बट फिर भी कुछ फीमेल कुछ पुअर लोगों के नाम है उपनिषद। उपनिषद के कई सारे आइडियाज को बाद में डेवलप किया गया, उसमें से सबसे फेमस सिंकर थे शंकराचार्य। शंकराचार्य ने उपनिषद से काफी सारे आइडियाज को बाद में इंप्लीमेंट किया, बाद में उसको और फेमस बनाया थ्रू आउट द कंट्री। बुद्धिज्म के साथ वन अदर रिलीजन दैट पिक्ड अप उस टाइम पे अबाउट 2500 इयर्स अगो वाज जैनिज्म। जैनिज्म के जो हेड होते थे उनको तीर्थांकर कहा जाता था। द मोस्ट फेमस तीर्थांकर जो थे जैन्स के, उनका नाम था वर्धमान महावीर। बुद्ध की तरह ही वॉज ऑल्सो क्षत्रिय प्रिंस एंड ही बिलोंग टू द लिच्छवी गण। ये लिच्छवी गण कहा था वज्जी संघ में था। इफ यू रिमेंबर इन पार्ट थ्री ऑफ दिस वीडियो सीरीज हमने वज्जी के बारे में बात की थी। एट द एज ऑफ 30 तभी 30 ईयर्स के हुए, बुद्ध की तरह ये भी अपने घर से निकल गए फॉरेस्ट में जाने के लिए। 12 साल तक ये अलग अलग जगह पे गए, इन्होंने मेडिटेट किया टू अटेन एनलाइटनमेंट। इन्होंने बहुत सिंपल सा एक अपना डॉक्ट्रिन दिया, बहुत सिंपल सा लोगों को शिक्षा दी। मैन एंड वुमेन हु विश टू नो द ट्रुथ मस्ट लीव देयर होम्स। अगर आपको एनलाइटनमेंट चाहिए तो घर के कंफर्ट से आपको नहीं मिल सकता। द फर्स्ट रिक्वायरमेंट टू अटेन एनलाइटनमेंट टू अचीव द ट्रुथ इज दैट यू हैव टू लीव योर होम। आपको अपने घर से बाहर आना ही पड़ेगा। Now, as I said earlier, Jainism और बुद्धिज्म में कुछ differences थे। Jainism काफी strict rules के साथ, अहिंसा के rules बहुत ज़्यादा strict थे। मतलब आप animals को नहीं hurt कर सकते, animal किसी भी animal को नहीं, कोई insect भी नहीं, कोई invisible bacteria भी नहीं। इसीलिए अगर आप देखो जो Jain monks होते हैं who are very very rigid, वो medicine भी नहीं खाते हैं और बीमार होते हैं फिर भी, because medicine खाएंगे तो उनके अंदर के germs medicines मारेगी and they don't want। तो वो अपने खुद के जर्म्स को भी नहीं मार सकते। दिस इज हाउ एक्सट्रीम दे आर। महावीर के हिसाब से ऑल टू ऑल थिंग्स इन लाइफ इज डियर। सब जितने भी लोग हैं, जितनी भी हमारी लिविंग बींग्स हैं, सबको अपनी जिंदगी उतनी ही प्यारी है जितनी हमें। तो छोटी से छोटी किसी कीड़े को या किसी इंसेक्ट को भी यू कैन नॉट किल। इनकी टीचिंग्स भी वर इजी टू अंडरस्टैंड एंड दे वर ऑल्सो इन प्राकृत कॉमन मैन की लैंग्वेज में। मैनी देर वर सेवरल फॉर्म्स ऑफ प्राकृत, प्राकृत की भी कई सारे फॉर्म्स से अलग अलग, नेम्ड आफ्टर रीजन फ्रॉम विच देवर यूज। अलग अलग जगह पे अलग अलग टाइप की प्राकृत को यूज किया जाता था। जो लोग महावीर को फॉलो करते थे उनको जैन्स कहा जाता था। दे लेड अ वेरी सिंपल लाइफ, दे हैड टू बेग फॉर फूड, उन्हें खाने की भीख मांगनी पड़ती थी, हमेशा सच बोलना पड़ता था और कभी कुछ चुरा नहीं सकते थे। उनको सेलिबेसी या ब्रह्मचर्य का ऑब्जर्वेशन करना पड़ता था। Men had to give up everything, including their clothes. Clothes भी आप नहीं पहन सकते थे। As I said, it was a very strict religion to follow. Jainism को mainly traders ने support किया था। Now ये बहुत interesting एक इसमें angle है। See, traders had money, so traders wanted influence। वही हमारी बात मानी जाए society में। But जो usual हमारा caste system था, वहाँ तो Brahmins होंगे top पे, जो traders हैं वो तो वैश्य होंगे third number पे। सो ट्रेडर्स बिकॉज दे हैड मनी दे वॉन्टेड इन्फ्लुएंस, ट्रेडर्स को कुछ ऐसा रिलीजन चाहिए था जो कि वो सपोर्ट कर सकें, जो कि उन्हें सबसे ज़्यादा पावरफुल बनाए। इसीलिए कई सारे ट्रेडर्स ने जैनिज्म को सपोर्ट करना शुरू किया। फार्मर्स भी सपोर्ट करना चाहते थे बट दे फाउंड इट डिफिकल्ट। भी फार्मर्स को बोला आप इंसेक्ट्स भी नहीं मार सकते, किसी जर्म्स को नहीं मार सकते, तो फार्मर्स अब खेती करेंगे तो इंसेक्ट्स तो मारने होंगे उनको। जैनिज्म फाइनली स्प्रेड हुआ नॉर्थ इंडिया में, गुजरात, तमिलनाडु और कर्नाटका में स्पेसिफिकली। महावीर की टीचिंग्स कई सारी सेंचुरीज तक, फॉर मेनी सेंचुरीज दे वर ट्रांसमिटेड अक्रॉस द कंट्री एंड दे वर रिटन डाउन एट अ प्लेस इन गुजरात कॉल्ड वल्लभी। वल्लभी नाम से जगह है गुजरात में जहां जैनिज्म की सारी टीचिंग्स को, महावीर की सारी टीचिंग्स को लिखा गया है अबाउट 1500 ईयर्स अगो। नाउ संघ के बारे में, इफ यू रिमेंबर लास्ट क्लास में हमने बात की थी व्हेन वी वर डिस्कसिंग अबाउट वज्जी एरिया, वज्जी महाजनपद। दोनों महावीर बुद्ध दोनों के दोनों अपने घर से निकले थे बट दे बिलोंग टू अ संघ। संघ मीन्स अ ग्रुप ऑफ पीपल लिविंग टुगेदर, जो कि एक खुद का एक अपना ऑटोनॉमस किंगडम चलाते थे। अलग अलग टाइप के रूल्स बनाए गए थे बुद्धिस्ट संघ के लिए। बुद्धिस्ट संघ मतलब द फॉलोअर्स ऑफ बुद्धा, द पीपल हु बिलोंग टू बुद्धिज्म, जो बुद्धिज्म को फॉलो करते थे। जो बुद्धिस्ट संघ थे उनके लिए रूल्स लिखे गए एक बुक में, विनय पताका, विनय पताका नाम की बुक, जहां पे सारे रूल्स लिखे गए थे कि बुद्धिज्म अगर आपको फॉलो करना है तो क्या क्या करना पड़ेगा।
फ्रॉम दिस देवर सेपरेट ब्रांचेस फॉर मेन एंड वुमेन. इससे हमें पता चलता है विनय पताकर से कि मेन और वुमेन के लिए कुछ अलग अलग टाइप के रूल्स थे. मेन कुड ज्वाइन द संघ, मेन कुड संघ या द बुद्धिस्ट फॉलोअर्स बनना अलाउड था, लेकिन ऑन द अदर हैंड चिल्ड्रन हैड टू टेक परमिशन ऑफ देयर पेरेंट्स. कोई चिल्ड्रन को अगर बुद्धिस्ट संघ फॉलो करना था या ज्वाइन करना था तो उन्हें अपने पेरेंट्स की परमिशन लेनी थी. स्लेव्स को अगर कुछ ज्वाइन करना था अपने मास्टर्स की परमिशन लेनी थी. जो किंग के लिए काम करते थे उन्हें किंग्स की परमिशन लेनी थी. जिसने किसी से उधार लिया हुआ था वो उधार चुकाकर या जिससे उधार लिया था उसकी परमिशन लेने के बाद ही यू कुड ज्वाइन द संघ. वेमेन को भी संघ ज्वाइन करना बाद में अलाउ कर दिया था बुद्ध ने, बट उन्हें अपनी हस्बैंड की परमिशन लेनी पड़ती थी तभी दे कुड ज्वाइन द संघ. जो भी संघ ज्वाइन करता था ज्यादातर टाइम वो मेडिटेट करते थे, वो खाने की भीख मांगते थे, दे यूज टू आस्क फॉर फूड. इसीलिए उनको भिक्कूस कहा जाता था. भिक्कूस मींस द पीपल यूज टू बेग. प्राकृत वर्ड है ये, प्राकृत में बेगर्स के लिए भिक्कु और लेडीज होती थी, भिक्कुनीस कहा जाता था. जो संघ ज्वाइन करते थे उसमें से ब्राह्मिन्स भी थे, क्षत्रिय, मर्चेंट्स, लेबरर्स, स्लेव्स, हर तरह के लोगों को संघ में एंट्री अलाउड थी. इनमें से कई लोगों ने बुद्धा की टीचिंग्स के बारे में लिखा भी है, कई लोगों ने पोएम्स लिखी हैं और कई लोगों ने अपने अकाउंट्स लिखे हैं कि संघ में उनकी लाइफ कैसी हुआ करती थी, हाउ वाज देयर लाइफ. नाउ ये जो संघ के लोग थे बुद्धिस्ट एंड जैन मॉन्क्स, ये रहा कहाँ करते थे? थ्रू आउट द ईयर ये घूमते थे एक जगह से दूसरी जगह पे, ये लेसन्स देते थे, लोगों को पढ़ाते थे, प्रीच करते थे. बट कभी तो मौसम खराब होगा, रेनी सीजन में या फ्लड्स आ गई हैं या उन्हें कहीं पर आराम करना है. फॉर दैट टेम्पररी शेल्टर्स वर बिल्ट. जो गुफाएं थी कई सारी हिली एरिया से, गुफाओं में शेल्टर्स बनाए गए थे. कुछ उन्होंने खुद बनाए थे, ज्यादातर शेल्टर्स इन संघ के लिए, इन मॉन्क्स के लिए कई सारे रूलर्स ने बनाए थे. अशोका ने कई सारे सेंटर इन लोगों के लिए केव्स बनाए थे. तो जो भी रूलर जिस रीजन को पसंद करता था दे यूज टू मेक मोनास्ट्रीज फॉर देम. मोनास्ट्री मतलब वो जगह जहाँ पे द मॉन्क्स कुड कम एंड रेस्ट इन द बैड सीजन. कई सारे सपोर्टर्स जैसे मैंने बताया मॉन्क्स के, उन लोगों ने परमानेंट शेल्टर्स बनवाए, मोनास्ट्री बनवाई, जिनको बोला जाता था विहारा. तो मोनास्ट्री वर कॉल्ड विहारास. अर्लीस्ट विहारास वर मेड ऑफ वुड. पहले वुड की बनाई जाती थी बट दे वर नॉट वेरी लॉन्ग लास्टिंग, देन दे वर मेड ऑफ ब्रिक. इवन इन द केव्स में भी, स्पेशली वेस्टर्न इंडिया में जहाँ पे काफी सारी केव्स हैं, वहां पे काव किया जाता था. वहां पे मोनास्ट्रीज को, विहारास को बनाया गया. वेरी ऑफन हमें देखने को मिलता है विहारा के जो लैंड थे, इट वॉज बिल्ट, लैंड वॉज गिवन बाय रिच मर्चेंट्स. एज़ सेड, जो मर्चेंट्स थे, जो किंग्स थे, लैंड ओनर्स थे, जो उस रिलीजन को फॉलो करते थे, जो बुद्धिज्म को फॉलो करते थे, वो बुद्धिस्ट मॉन्क्स के लिए जगह देते थे. जो जैनिज्म को फॉलो करते थे दे यूज टू डोनेट फॉर जैन मॉन्क्स. सो अलग अलग मोनास्ट्रीज विहारास बनाई गई थी. द लोकल पीपल केम, कई सारे लोकल लोगों को बुलाया जाता था. दे यूज टू कम विद गिफ्ट्स, फूड. वो लोग वहाँ पे मॉन्क्स को चीजें भेंट करते थे. ओवर द सेंचुरीज, ऐसे ऐसे अभी आपने देखा भी है, बुद्धिज्म केवल इंडिया में नहीं है, इट स्प्रेड टू अदर पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड एज वेल. इंडिया से इट वेंट टू श्रीलंका, इट वेंट टू चाइना, इट वेंट टू तिब्बत, इट वेंट टू जापान, साउथ कोरिया. कई सारी जगह पे इंडिया के आसपास बुद्धिज्म फैलना शुरू हुआ, ऑल्दो इट स्टार्टेड फ्रॉम इंडिया. दिस इज अ फोटो, अ रियल फोटो ऑफ अ मोनास्ट्री. हाउ यू कैन सी हाउ द केव्स वर कार्व्ड आउट, केव्स को कार्व आउट करके मोनास्ट्रीज विहारास बनाए जाते हैं. द अदर पार्ट ऑफ क्लास सिक्स एनसीईआरटी फोकसेस ऑन अशोका. अशोक द ग्रेट एम्परर, वन ऑफ द बेस्ट नोन रूलर्स ऑफ एंशिएंट हिस्ट्री, बेस्ट नोन फॉर गिविंग अप द आइडिया ऑफ वॉर. He belonged to the Mauryan dynasty. Chandragupta Maurya के ये grandson थे. Mauryan dynasty was formed about 2300 years ago. और Ashok ruled the dynasty जो कि उनके दादा ने, grandfather ने बनाई थी. चंद्रगुप्त के बारे में हम लोग आगे जाके बहुत बार पढ़ेंगे. चंद्रगुप्त मौर्य was supported by a very very wise man, his advisor called Chanakya, और Kautilya. He was also called Vishnugupta. Chanakya has given a very detailed account of how the Mauryan Empire was running in his very famous book called Arthashastra. If you have political science as your optional subject, you will read about Arthashastra and his ideas in Arthashastra. Chanakya told in Arthashastra how a king should govern, how the government was working in Mauryan dynasty, etc. There were several cities in the empire which were located, included the capital Pataliputra, Takshila, Ujjain. ये अलग अलग टाइप की कैपिटल्स हुआ करती थी. दी एंटायर मोगल और मौर्यन एम्पायर वॉज डिवाइडेड इनटू सेवरल प्रोविंसेस, और अलग अलग प्रोविंसेस में अलग अलग गवर्नर्स थे. तक्षशिला वॉज कंसिडर्ड एज द गेटवे टू द नॉर्थ वेस्ट. नॉर्थ वेस्ट जाने के लिए
सेंट्रल एशिया मतलब कि अफगानिस्तान साइड जाने के लिए तक्षशिला वॉज एरिया जहां से होकर के जाना पड़ता। मर्चेंट्स, ऑफिशियल, क्राफ्टमैन, ऑल ऑफ दीज लिव्ड इन दीज विलेजेस। नाउ अब जैसा कि हमने पिछले क्लास में पढ़ा था, एम्परर्स वर बिल्डिंग, एम्परर्स वर बिल्डिंग मीन्स दे वर मेंटेनिंग अ बिग आर्मी, बड़ी बड़ी आर्मी चाहिए होती थी फॉर देयर प्रोटेक्शन। सो ऑब्वियसली दे नीडेड अ लॉट ऑफ मनी, दे नीडेड टू कलेक्ट टैक्सेस, टैक्सेस भी कलेक्ट किए गए थे। देयर वर लार्ज नंबर ऑफ ऑफिशियल जो केवल टैक्स कलेक्ट करते थे। व्हेन यू टॉक अबाउट अशोक, अशोक के बारे में जो सबसे फेमस चीज आप पढ़ते हैं, दैट इज द वॉर दैट ही फॉट टू कॉन्कर कलिंग। कलिंग मीन्स आंस का ओडिशा। He fought a war in Kalinga and he won, but there was so much bloodshed. It is written in the record that over 1.5 lakh people were killed. And he was so moved by seeing so much blood and violence that he decided, I will not fight from now onwards. He was the first king in the entire world who gave up war after winning. Usually people give up war when they lose. But jeetne ke baad he said, I will not fight any wars. He then started his idea of Dham. Now Ashoka's Dham, you can say it was a new religion, it was a new kind of a life that Ashoka wanted to give to his people. Ashoka ne shuru kiya Ashoka's Dham, jisme kisi ki worship nahi hogi, koi sacrifice nahi hoga. He now looked himself as a father of his children. Jo log inke pure empire mein rehte the Ashok ke, Ashok now considered himself as the father of all his subjects. He was inspired by the teaching of Buddha. And he thought that a number of problems can be solved if you follow the teachings of Buddha. Logo kai sare religion follow karte the Ashok ke empire mein, there were different religions jisse hi kai sare conflict hote the, animals ko sacrifice kiya jata tha, logo ko acche se treat nahi kiya jata tha. Ashok ko laga as the father of this entire population, as the ruler, it is my duty aur main ye sari ke sari problems solve karu. और यहाँ पे उन्होंने धाम का पूरा आइडिया लेकर के आए, अपनी पूरी स्पिरिचुअल टीचिंग्स को इन्होंने इकट्ठा किया, अपॉइंट इन्होंने ऑफिशियल्स को अपॉइंट किया हु वर कॉल्ड धाम महामत्ता। धाम महामत्ता की जिम्मेदारी थी दे वुड गो फ्रॉम प्लेस टू प्लेस, अलग जगह पे जाके लोगों को सिखाते थे धाम का आइडिया क्या है। अशोक के जो मैसेजेस थे वो कई सारे रॉक पिलर्स पे, रॉक्स पे लिखे गए सो दैट पीपल कैन कम एंड रीड। जो नहीं पढ़ पाते थे उसको ऑफिशियल्स पढ़ के सुनाते थे धाम महात्मा कि क्या आइडियाज हैं, आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं। केवल इंडिया में नहीं, अशोका सेंट दीज मैसेजेस अक्रॉस द वर्ल्ड टू सीरिया, इजिप्ट, ग्रीस, श्रीलंका की हमें कैसे एक नया रिलीजन, कैसे नई वे ऑफ लाइफ हमें बनानी चाहिए। अशोका ऑल्सो बिल्ट रोड्स, सो डग वेल्स, रेस्ट हाउस एटसेट्रा, मेडिकल ट्रीटमेंट की इंतजाम किया। सो ही वाज नॉट जस्ट अबाउट स्पिरिचुअलिटी, वो लोगों को अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर, अच्छी गवर्नेंस भी देते थे। दिस इज एन एग्जाम्पल ऑफ अशोकन पिलर, हाउ द इंस्क्रिप्शंस हैव बीन गिवन इन दिस पिलर। Now, at the same time, about 3,000 years ago, a lot of things were changing. Iron tools or weapons हमें मिलना शुरू हुए हैं, मतलब iron tools का इस्तेमाल हुआ। Now, as I discussed earlier also, iron tools से agriculture में काफी बड़ा फर्क पड़ा। Because of iron tools, agriculture became much more simpler, it became much more effective, आराम से आप जमीन खोद सकते थे, तो agricultural increased. Also, it became easy to dig canals, wells, tanks, ये सब कुछ आराम से हम लोग कर सकते थे, so irrigation also became better. There were different kind of people, north or south में ऐसे ऐसे बुलाया गया लोगों को, depending upon इनके क्या काम थे। तमिलनाडु में फॉर एग्जाम्पल लार्ज लैंड ओनर्स को कहा गया वेलर, ऑर्डिनरी प्लग में जो फार्मर्स थे उन्हें कहा गया था उजावर, एंड देन लैंडलेस लेबरर्स हु वर स्लेव्स, दे वर कॉल्ड कदाईसियार एंड अदिमई। All these words are very, very important for our prelims. Remember, किसको क्या कहा जाता था। Similarly, in North India, there were different words used. Head of the village was called Gram Bhojak. ये post hereditary होती थी। Once the Gram Bhojak died, his son became the Gram Bhojak. He was kind of a sarpanch. He was usually the largest landowner. जिसकी सबसे ज्यादा जमीन होती थी उसको Gram Bhojak कहा जाता था। He also had slaves and workers and he also functioned as the judge and the police also, so he had all the powers for the village. Gram Bhojak ke alawa there were some independent farmers called Grahapati, the small landowners the. There were also some slaves called Das Karmakar who did not have any land, they used to work. Many villages have craft people also, carpenters etc. Is type ke log the in North India and in South India. Another thing that is mentioned in the books is the Jatak tales. Now Jatak are the ordinary stories, mainly stories about the previous birth of Buddha. Jatak stories ki photos, carvings, kai sari important jagahon pe hai.
In many stupas also, you see the Jatak stories being carved out. In many towns and villages and forests also, आपने कई सारे scenes आपको दिखते हैं जातक stories के. Remember, Jatak stories were written by common people, not any sages, by common people. Many of the cities developed about 2500 years ago, और उनकी दीवारें कई बार बनाई जाती थी, because 25 years ago, 100 years ago, जो cities बनी थी, they were more about protecting their family, protecting the ruler. So कई सारी बड़ी बड़ी दीवारें थी, armies आ गई थी, a permanent army also started. So life changed about 2500 years ago. This is an example of how Jatak's tales have been depicted on the walls. Now, every city had many functions. There were some very famous cities that were emerging. Mathura, for example, was famous when the Kushanas came to India. Kushanas ki do capital thi, Mathura and Peshawar. Mathura became their second capital or a religious center ban ke ubra. Mathura mein many statues were made, Buddhist monasteries banayi gayi, Jain shrines, Krishna ki worshipping ke liye famous hua. So Mathura became a very important city. Kai sare sculptures wahan pe mile Kushanas ke aane ke saath yahan pe. A lot of famous craft was also done. Craft items such as the northern black polished ware was now becoming famous. It was an extremely fine pottery. Iska naam aise pada kyunki ye northern part of India mein milta hai, and usually it is black in color and has a very shiny kind of a texture. It was famous in Varanasi and Madurai, jo dono jagah pe paya gaya hai. And men and women both were famous for doing craft, not just men, women dono ki dono craft mein involved. अब एक और बहुत इंटरेस्टिंग चीज जो हुई वहां पे, जो क्राफ्ट में इन्वॉल्व थे लोग और जो मर्चेंट्स, उन्होंने अपने ग्रुप्स बना लिए थे, अपनी एसोसिएशन बना ली थी, विच वर कॉल्ड श्रेणीज. श्रेणीज वर दीज ग्रुप ऑफ पीपल हु वर ग्रुप ऑफ मर्चेंट्स और ग्रुप ऑफ क्राफ्टमैन. ये लोग दीज वर काइंड ऑफ कोऑपरेटिव, जैसा आज कोऑपरेटिव काम करती हैं वैसे. दे एक्टेड एज बैंक्स ऑल्सो, ये एक दूसरे को लोन दिया करते थे, जहाँ पे रिच मैन एंड वुमेन डिपॉजिटेड देयर मनी. वो लोग यहाँ पे डिपॉजिट करते थे श्रेणीज में मनी, और वो आगे क्राफ्टमैन को या कारपेंटर्स को या बीवर्स को आगे लोन दिया करते थे. अनदर फेमस सिटी ऑफ दैट टाइम वाज अरिकमेडु. अरिकमेडु वाज अ कोस्टल सेटलमेंट अबाउट 2200 इयर्स अगो, जहाँ पे एक मेजर पोर्ट था. अबाउट 43 शिप्स यूज्ड टू कम और केम. इट हैड अ मैसिव ब्रिक स्ट्रक्चर, मतलब एक काइंड ऑफ कंटेनर वहां पे स्टोर रूम टाइप का था, जहाँ पे अ लॉट ऑफ थिंग्स वर केप्ट. कई सारी पॉटरी मिली है वहां पे, लाइक रेड ग्लेज पॉटरी, एरेंटीन वेयर जैसे कहा जाता था. एरेंटीन इज अ नेम ऑफ अ प्लेस इन इटली, वहां से इसका नाम पड़ा, बिकॉज ये एरेंटीन वेयर यूजली इटली में मिलता है. रोमन लैम्प्स, ग्लास वेयर, जेम्स, ये सब कुछ मिला है, विच शोज की अरिकमेडु वॉज अ पोर्ट जहां से बहुत अच्छा ट्रेड होता था फ्रॉम द रोमन एम्पायर ऑल्सो. स्मॉल टैंक्स हैव बीन फाउंड, डाइंग वैट्स हैव बीन फाउंड दैट वर यूज्ड टू डाई क्लॉथ, और काफी सारे बीड्स और सेमी प्रेशन स्टोन्स अरिकमेडु से मिला है. आई विल ऑल्सो शो यू कि किस तरह का या क्या लोकेशन था अरिकमेडु का. एज यू कैन सी, दिस इज द लोकेशन ऑफ अरिकमेडु. यहाँ पे अरिकमेडु था. दीज आर ऑल द इंपॉर्टेंट पोर्ट्स ऑफ एंशियंट इंडिया. इफ यू वॉन्ट यू कैन टेक अ स्क्रीनशॉट ऑफ दिस ऑल्सो. नाउ एज आई सेड, आई हैव टू क्वेश्चंस फॉर यू. दिस इज द फर्स्ट क्वेश्चन, टेक 10 सेकंड्स टू आंसर. Which was a famous book written by Chanakya, as we discussed, it was Arthashastra. Question number 2, which was the capital of Magad Empire? Out of these, Magad Empire had the capital at Pataliputra, which is today's Patna. Earlier, their capital was at Rajgrih, it was then changed to Pataliputra. So the answer here again is C. As you know, EduRev Infinity is an excellent platform prepared by UPSC experts. It has more than 10,000 practice questions and ready-made notes for you as per the UPSC level. Thank you so much for watching the video.